फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने पोको C65 एंड्रॉइड मोबाइल फोन में आप अपने मोबाइल फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज की इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूँ। तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, अगर आपके मोबाइल फोन के स्पीकर में साउंड की प्रॉब्लम आती है तो इसकी सॉल्यूशन के लिए करना है क्या है। देखिए, सबसे पहले मोबाइल फोन को ना रिबूट करना है। इसके लिए आपको फोन के साइड वाला पावर बटन उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने पेज आएगा, इसमें आपको रिबूट का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रिबूट करने से ये होता है, हमारे फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई प्रॉब्लम आती है तो वो सॉल्व हो जाती है फोन को रिबूट करने से। ठीक है, आपको अगला काम करना ये है कि मोबाइल फोन का स्टेटस बार ये ओपन करना है। ठीक है, ये वाला, इसमें अगर आपका मोबाइल फोन साइलेंट मोड पे एक्टिवेट है तो मोबाइल फोन को साइलेंट मोड से हटा के रखना है। और अगर आपके मोबाइल फोन का ब्लूटूथ किसी भी दूसरे डिवाइस के साथ कनेक्टेड होगा तो इससे आपके फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती, तो ब्लूटूथ को ही बंद रखना है। ठीक है, और अगर आपके मोबाइल फोन का एयरप्लेन मोड अगर चालू है तो एयरप्लेन मोड को भी आपको बंद रखना है। ये जो मैंने आपको तीन सेटिंग बताई ना, इन तीनों में से कोई भी सेटिंग अगर चालू रह जाती है तो इससे मोबाइल फोन के स्पीकर में से साउंड की आवाज नहीं आती है। तो आपको इन तीनों सेटिंग को बंद रखना है। इन तीनों सेटिंग को आपको तब चालू करना है जब आप इनका यूज करेंगे, बाकी समय इन्हें बंद करके रखना है। ठीक है, अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन का सॉफ्टवेयर आपको चेक करना है कि अपडेट है या नहीं है। सबसे पहले मोबाइल फोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है। इसके बाद फोन का सेटिंग पेज ओपन करना है। इसमें आपको सबसे ऊपर अबाउट फोन के सामने अगर ये अपडेट का बटन दिखाई देता है तो इस अपडेट पे टैप करके अपने फोन का सॉफ्टवेयर अपडेट कर लेना है, जिससे आपके फोन की साउंड की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। ठीक है, अब देखिए अगला काम ये करना है कि मोबाइल फोन का जो स्पीकर होता है ना, उसे आपको हल्के हाथों से साफ करना है। होता क्या है, मोबाइल फोन के स्पीकर में थोड़ी बहुत धूल मट्टी चिपक जाती है, जिसके कारण साउंड की प्रॉब्लम आती है। तो मोबाइल फोन के स्पीकर को ना हल्के हाथों से साफ करना है। ज्यादा ताकत, दबाव या प्रेशर नहीं लगानी है, नहीं तो स्पीकर के अंदर के जो पार्टिकल्स हैं वो डैमेज हो सकते हैं और फोन का स्पीकर बिल्कुल ही खराब हो सकता है। तो इसलिए ध्यान रखना है, हल्के हाथों से साफ करना है। ठीक है, अब देखिए अगला काम ये करना है, मोबाइल फोन को रीसेट करना है। देखिए दोस्तों, मोबाइल फोन को रीसेट आपको तब करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस कोई भी काम नहीं करते हैं, तब आपको फोन को रीसेट करना है। अदरवाइज फोन को रीसेट नहीं करना है। ठीक है, फोन को रीसेट करने के लिए फोन का सेटिंग पेज ओपन करिए। सबसे ऊपर आपको ये सर्च सेटिंग का ये ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको लिखना है। ठीक है ना, रीसेट आप लिखेंगे ना तो थोड़ी देर में आपको नीचे की साइड फैक्ट्री रीसेट का एक ऑप्शन शो हो जाएगा। यहाँ पे थोड़ा वेट करना पड़ेगा लिखने के बाद। ठीक है, तो ये देखिए फैक्ट्री रीसेट पे आपको टैप करना है। इस पेज में सबसे नीचे आपको इरेज ऑल डेटा का ये ऑप्शन टैप करना है। इससे आपका फोन जो है रीसेट हो जाएगा और आपके फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाएगी। लेकिन मोबाइल फोन को रीसेट करने से पहले दो बातों का आपको ध्यान रखना है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे मोबाइल फोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है, आपके फोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम पहले करने हैं, उसके बाद मोबाइल फोन को रीसेट करना है। ठीक है, तो मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस आप यूज करेंगे ना, इससे आपके मोबाइल फोन की स्पीकर की साउंड की प्रॉब्लम जो है सॉल्व हो जाएगी। अगर मेरे बताए हुए सारे प्रोसेस यूज करने के बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती है तो आपको करना क्या है। देखिए दोस्तों, आपके मोबाइल फोन का जो सर्विस सेंटर है ना, अपने मोबाइल फोन के सर्विस सेंटर चले जाना है, अपना फोन वहां पे दिखा देना है। ऐसा मैं इसलिए कह रहा हूं, देखिए हो सकता है आपके मोबाइल फोन के हार्डवेयर के अंदर कोई दिक्कत आ गई होगी जिसकी वजह से आपके मोबाइल फोन में साउंड की प्रॉब्लम आ रही है। क्योंकि मैंने आपको इस वीडियो में जितने भी सॉल्यूशन बताए हैं ना, वो मोबाइल फोन के सॉफ्टवेयर के जरिए बताए हैं। ठीक है।